अल्लाहु अकबर, ये कोई आम मंजर नहीं था, ये एक मौजज़ा था अल्लाह का अपने कलाम के ज़रिए दिखाया। तो दोस्तों, पानी की लहरें इतनी तेज़ थीं जैसे अपने साथ सब कुछ बहा ले जाएगी। लेकिन उस वक्त एक बंदे ने देखिए अपने हाथों में कुरान पाक को लिया और यकीन के साथ अल्लाह की तरफ कुल्ला लगाकर उस पानी की तरफ गया। तो देखिए पानी की रफ्तार जो थी धीरे धीरे तेज़ की जगह और ज़्यादा स्लो हो गई। ऐसा लगा जहाँ तक पानी जाने वाला था बिल्कुल ऐसा हो गया जैसे ही नदी में समा गया हो। लेकिन दोस्तों, कुरान पाक पर यकीन, अल्लाह ताला पर तवक्कुल ऐसा होना चाहिए। देखिए इस भाई ने जैसे ही कुरान पाक दिखाया और बाढ़ का जो आसार थे, बहुत ज़्यादा तेज़ पानी रुक गया। दोस्तों, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें।